अरे यार, लगता है मैंने कुछ गड़बड़ कर दी। सुना है ना, अमर होना नामुमकिन है। सोचो तो जरा, एक खास किस्म की जेलीफिश है। उसका नाम है टोरिटॉप्सिस डोर्नी। ये कोई मामूली जेलीफिश नहीं है भाई। ये जेलीफिश तो बायोलॉजिकली अमर है। हाँ, बिल्कुल सही सुना तुमने। बड़ी होकर ये फिर से जवान हो सकती है। मतलब कभी मरती ही नहीं, अगर हालात ठीक रहे तो। साइंस वाले इसे अमर जेलीफिश भी कहते हैं। मालूम था तुम्हें कि नेचर में ऐसी भी गजब की चीजें होती हैं? अगली बार समुद्र का ख्याल आए तो इस अमर जेलीफिश को जरूर याद करना।